हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तपन। मेरा चैनल टेक्निकल सर्विस हीरो में सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हमारे चैनल को किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब सिर्फ एक ही बार करना। अगर सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगर दोस्तों वीडियोटी अच्छा लगे लाइक ज़रूर कीजिए और बहुत बहुत शेयर कीजिए। दोस्तों, कामिंग्स BH3 24 बल्ब इंजन में हेड गैस्केट से कूलेंट लीकेज कर रहा था। ये गाड़ी मेरे पास आया था, तो इसका पहले हम हेड कैसे खोला जाता है वो हम देखा है। लेकिन अभी तो फिलहाल आप लोग देखा ही होगा, जो नया हेड गैस्केट हम बैठाया, उसके बाद हेड भी बैठाया। अभी देखिए हेड को हम टाइट कर रहा है। इसमें मीटर आने से हम टाइट करेगा 10 kg पहले टाइट करेगा। देखिए अभी दिखाई दे रहा 10 kg हम टाइट कर रहा। उसके बाद 10 kg टाइट हो जाएगा तो 90 डिग्री फिर से टाइट करेगा। कई डिग्री हिसाब से हम हेड टाइट करता है। पहले 10 kg टाइट करेगा, उसके बाद 90 डिग्री मारेगा। दोस्तों, ये हेड टाइट हो जाएगा तो इसका बाद ही हम इसमें रोकर शाफ्ट लगाएगा, नोजल लगाएगा, हाई प्रेशर लाइन लगाएगा। उसके बाद इधर में टार्बो चार्जर लगाएगा। देखिए अभी हम 90 डिग्री मारा। पहले तो देखिए व्हाइट मार्क दे के जो मार्कर है उससे सीधा दाग मारा था, उसके बाद उसको टाइट करके कर दिया तो 90 डिग्री हो गया। तो अभी देखिए जो पुश रॉड है, वाल्व ट्रैपिड का जो पुश रॉड है, उसमें देखिए अभी 12 पीस पुश रॉड अभी फिटिंग कर रहा। देखिए अभी 12 पीस जो पुश रॉड है उसको हम फिटिंग कर रहा। दोस्तों, इसमें नया हेड गैस्केट दिया हुआ है। अभी मेरा पुश रॉड देखिए फिटिंग हो गया। अभी जो वाल्व ट्रैपिड रोकर है उसका जो पोस्ट है वो हम फिटिंग कर रहे। देखिए अभी दोस्तों, ये पोस्ट लगाने के टाइम याद रखेगा, इसका ऑयल लाइन है। ऑयल देखिए अभी देखा रहा पीछे तरफ ऑयल लाइन का जगह में ऑयल लाइन लगाना जो है उसको बैठाएगा ऑयल लाइन का तरफ देख के। अभी देखिए वो जो वाल्व है, देखिए वाल्व का ऊपर में जो उसका स्टिक है वो हम अभी देखिए इसको फंसा रहा। उसका बाद इसका ऊपर में हम रोकर बैठाए काहे के लिए। इसमें दो वाल्व को एक साथ में काम करता है काहे के लिए। 24 वाल्व लेकिन 12 पीस रोकर रहता है, जो चिड़िया जिसको बोलते हैं वो रहेगा। देखिए अभी इसको फिटिंग कैसे करेगा। इसका देखिए पिन अंदर में ढुका दिया, उसके बाद ऊपर में 10 नंबर बोल्ट दे देगा। देखिए इसको फंसाएगा काहे के लिए, एक साथ में सेटिंग नहीं रहता, अलग अलग रहता है। और एक पिस्टन में 2 पीस रहता है। ये देखिए ये एडजस्ट वाला फंसाया, इसके बाद इंगलेट वाला को भी सेम तरीके से हम फंसाएगा। इसको फंसा देगा, टाइट हो जाएगा। देखिए इसमें 12 पीस फंसा के टाइट हो जाएगा। तो उसके बाद इसका इंजेक्टर जो नोजल है उसको नोजल को भी हम फंसाएगा। उसके बाद नोजल फंस जाएगा तो हाई प्रेशर लाइन, इधर में टार्बो चार्जर, ये सब हम फंसाएगा। उसके बाद टैपिड गैस से टैपिड एडजस्ट करेगा। दोस्तों, इसमें इंग्लैंड वाला जो है 0.25 और एडजस्ट वाला जो है उसमें 0.50 क्लियरेंस रखता है। टैपिड गैस से इसको टैपिड एडजस्ट किया जाता है। देखिए अभी जो वाल्व टैपिड का रोकर है वो हम अभी फिलहाल फंसा रहा। उसके बाद 10 नंबर गोटी टी सेंटर से इसको हम टाइट कर देगा। आप लोग भी आराम से कोई भी गाड़ी का हेड गैस्केट चेंज कर सकता, भले वो पोंडा 12 हो और 2518 3118 कामिंग 24 वाल्व का कोई भी गाड़ी का आप लोग चेंज कर सकता है। देखिए अभी रोकर पोस्ट हम टाइट कर रहा। अभी रोकर पोस्ट मेरा टाइट हो गया। इंजेक्टर अभी फंसाएगा। देखिए इंजेक्टर में वाशर रहता है, वो तांबा वाला जो वाशर है, पहले वाशर दे दिया। इसके बाद देखिए इंजेक्टर को हम फंसा रहा। इंजेक्टर का माथा में देखिए 13 नंबर जो बोल्ट है वो हम लगा लिया, तो हल्का से पुश करेगा, चापेगा। देखिए मेरा इंजेक्टर फंस गया।
अभी 6 पीस इंजेक्टर इसमें लगेगा, 6 पीस इंजेक्टर इसमें फंसाएगा। इसका इंजेक्टर में कोई इलेक्ट्रिक सिस्टम नहीं है, क्या के लिए BS3 का इंजेक्टर है। BS4 में इलेक्ट्रॉनिक है, उसमें 2 तार लगा रहता है। देखिए अभी मेरा इंजेक्टर को हम फंसा दिया है, उसका बाद ही हम इंजेक्टर का ऊपर में जो कवर है उसको भी फंसाएगा। देखिए कई इंजेक्टर को पकड़ के रखेगा। उसके बाद देखिए 8 नंबर जो बोल्ट है उसको फंसा के टाइट कर देगा। देखिए अभी इंजेक्टर फंसा दे रहा हूँ। इंजेक्टर कंप्लीट हो जाएगा तो मेरा हाई प्रेशर लाइन हम लगा देगा सब। हाई प्रेशर लाइन और इंजेक्टर का बीच में कनेक्टर रहता है, वो भी 6 पीस है, उसको भी हम फंसाएगा। नोजल टाइट हो जाने के बाद ही फंसाएगा उसको। देखिए अभी हम नोजल को टाइट कर रहा। देखिए मेरा नोजल टाइट हो रहा। अभी भी नया फ्रेंड्स दोस्त लोग जो मेरा है वीडियो देख रहा, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, जो आगे चल के और भी नया नया वीडियो देखने में मिल जाएगा। देखिए कनेक्टर है 6 पीस, इंजेक्टर फंस गया। अभी इंजेक्टर और हाई प्रेशर लाइन जो नोजल पर भी उसका बीच में रहता है। यह है टॉपिट कवर गैस्केट। अभी टॉपिट कवर गैस्केट फंसा दिया। देखिए अब हम टॉपिट एडजस्ट भी कर रहा। पहले ही बोला था जो इंग्लैंड वाला जो है उसमें 0.25 mm और जो एडजस्ट वाला जो उसका फिलर गेज 0.50 mm, उसका मतलब मिलीमीटर हिसाब से हम लोग टॉपिट एडजस्ट किया करता है। देखिए अभी हम टॉपिट एडजस्ट कर रहे हैं। उसका बाद हम सिलेंडर हेड कवर जो टॉपिट कवर है उसको हम फंसा देगा। उसका इंजन ऑयल डालेगा, गाड़ी को स्टार्ट करके चेक कर लेगा, उसका गाड़ी सही हो जाएगा तो हम कस्टमर के हाथ में हैंड ओवर कर देगा। देखिए ये है कामिंस BS3 24 वाल्व इंजन का न्यू हेड गैस्केट कैसे चेंज किया जाता है वो हम देखा रहा आप लोग को। दोस्तों इसमें 16.5 लीटर इंजन ऑयल लगता है। इसमें 15W40 CI4 इंजन ऑयल डाला जाता है। देखिए ये टॉपिट जो फिलर गेज हम अभी फिलहाल टॉपिट एडजस्ट कर रहा, सेटिंग कर रहा। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करके बताइए और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए। देखिए मेरा टॉपिट एडजस्ट हो रहा अभी। टॉपिट एडजस्ट हो जाएगा तो इसको हम सिलेंडर हेड कवर जिसको टॉपिट कवर बोला जाता है वो हम फंसाएगा। टॉपिट कवर ढक देगा। देखिए उसको ऊपर में 13 नंबर बोल्ट भी हम टाइट कर देगा। देखिए अभी हम टॉपिट कवर फंसा दिया। अगर इंजन ऑयल डालेगा, कूलेंट डालेगा, उसके बाद गाड़ी को हम स्टार्ट करेगा। दोस्तों वीडियो कंप्लीट देखना, कंप्लीट नहीं देगा तो समझ में भी नहीं आएगा।
दोस्तों ये रहा मेरा आज का वीडियो। अगर वीडियोटी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, बेल आइकन में क्लिक कीजिए। ओके, बाय बाय।